नहीं पेड़ जी, तुम छोटे ही ठीक हो। अगर कल को कोई आकर यहाँ बैठ गया तो तुम तो सबको जादूगर बना दोगे, इसीलिए अब तुम ऐसे ही ठीक हो। ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है। रास्ते में उसे एक हिरन मिलता है और वो उसे रोक कर कहता है, अरे ओ पतली कमरिया, किधर भागे जा रहे हो? कहीं नहीं चंपू भाई, वो शेर खान हमारा शिकार कर रहा है, उसी से बचने के लिए भाग रहा हूँ। अच्छा ये बात है, तुम्हें भागने की कोई जरूरत नहीं है। आने दो शेर को इधर, आज उसको भी मजा चखा दूंगा।